अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की जो वीडियो है हमारी वो नवाबशाह में जो बरसात के सबब तबाहकारियाँ हुई हैं उसे हम दिखाएंगे। और ये हम आपको डीएमए होमियो लैब की तरफ से दिखा रहे हैं उनके ताउन से। आइए हम आपको इस वीडियो में कुछ ऐसी झलकियाँ दिखाते हैं जो नवाबशाह में तबाही का मंजर बनी। कई साल हो माफ करी तू मौला माफ करी, माफ करी तू मौला माफ करी, अदल करी ना इंसाफ करी, बस माफ करी। ये आप देख सकते हैं कि 25 किलोमीटर की तवील सफ़र का जो है हमने तय किया, तो उसमें सिर्फ हमें पानी ही पानी नज़र आया है साइड्स पे। और पानी इतना था, लोग नकल मकानी करके महफूज जगह पर मुंतकिल हुए अपनी मदद आपके तहत। ये आप देख सकते हैं, बाकी हर जगह सिर्फ़ और सिर्फ हमें पानी नज़र आया। ये घर टूट गए और घरों का बुरा हाल हो गया, ये आप देख सकते हैं इनको। और मतलब कि ये एक घर नहीं है, ऐसे हज़ारों घर हैं जो कि बिल्कुल ही ज़ेरे ज़मीन हो चुके हैं। ये आप देखें, ये भी एक घर है मगर इसकी कंडीशन ऐसी है कि ये किसी भी वक्त गिर सकते हैं। चालीस घंटे की बरसात ने मुकम्मल तौर पर एक सैलाबी सूरत हाल पैदा कर दी, जो कि 40 से 46 घंटे बरसात मुसलसल होती रही। ये आप देख सकते हैं, ये नवाबशाह में एक आबादी है, हम बिल्कुल उसके साथ गुज़र रहे हैं, जो कि घर सारे के सारे पानी में हैं। कोई मतलब ये नहीं कि इनके जो माल मवेशी हैं सब रोडों पे बांध के शाम को ये लोग बैठ जाते हैं। और ये आप मनाजिर देख सकते हैं कि घर बिल्कुल ज़ेरे आब आ चुके हैं।